हो जाए कोल्ड और फ्लू, उसके लिए घरेलू उपचार क्या करें ऐसे कि आपको बिना दवा के ही ठीक हो जाए। जिन लोगों को नहीं खानी है कोई दवा और होना है ठीक, तो वो क्या करें। सबसे पहले पानी को अपने लिए दिन भर में अच्छी क्वांटिटी में रखें, यानी कि प्लेंटी ऑफ वाटर अपनी बॉडी के लिए ज़रूर रखें। दिन में 3 से 4 लीटर पानी ज़रूर पिए। नहीं पिया जाता है तो कोशिश कर, और नहीं पानी पी सकते हैं तो आप कोई भी फ्रूट ले सकते हैं, जैसे नारियल पानी हो गया, कोई भी जूस हो गया, कोई भी लिक्विड लें जो कि एक पानी की तरह आपकी बॉडी में जाए। तरल पदार्थ में कुछ भी ले सकते हैं। हाँ, ये लेकिन जो प्रिजर्वेटिव वाले जूस होते हैं, डिब्बा बंद जूस होते हैं, बाहर से बनवाए गए जूस होते हैं, उनका यूज़ ना करें। वो प्रिजर्वेटिव होते हैं जो कि हमारी बॉडी के लिए बहुत ही नुकसानदायक हो सकते हैं। इसके बाद अब उसके लिए एक काढ़ा बनाएं जो कि घर में ही बनाएं। बनाने की रेसिपी भी मैंने अपने यूट्यूब चैनल पर डाल रखी है, आप उसे वहाँ से देख सकते हैं किस तरह से काढ़ा घर पे बनाया जा सकता है। बिना दवाई के भी आप कोल्ड एंड फ्लू और इन्फेक्शन से बच सकते हैं। दिन में 2 बार स्टीम लें, हॉट जिंजर टी लें, गार्लिक का यूज़ ज़्यादा करें, गार्लिक का जूस बनाएं, गार्लिक की चटनी लें, गार्लिक को चूर्ण बनाकर खा सकते हैं, गार्लिक का यूज़ करें। इसके बाद मैं कहूँगी विटामिन डी, विटामिन सी ज़रूर लें। ऐसे प्रोडक्ट जिनमें विटामिन डी या विटामिन सी होते हैं, कैल्शियम रिच डाइट होती है, उन सबको ज़रूर लें। प्रोबायोटिक योगर्ट ज़रूर लें जो कि एंटीबायोटिक होता है, हमारे अंदर प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है और रोगों से लड़ने की क्षमता को बढ़ाता है। थैंक्स फॉर वॉचिंग।